अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ इज़ वेल्थ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं इस मौसम में नज़ला खांसी बहुत आम हो गया है। हर किसी को नज़ला खांसी हो रहा है, ख़ासतौर पर बच्चों को, और उनको तो दवाई खिलाना भी बहुत मुश्किल हो गया है। इसके लिए आपको मैं ऐसी रेमेडी बताता हूँ जो खाने में अच्छी भी है और बड़े बच्चे सभी शौक से खा सकते हैं। ये है काली मिर्च, जिसे ब्लैक पेपर कहते हैं, और ये है मुनक्का, जिसे ब्लैक करंट भी कहते हैं। अब करना क्या है, इसको छील के इसका बीज निकाल लें, खोल के, और काली मिर्च को इस फॉर्म में पीस लें, और मुनक्का के अंदर को डाल के और तवे पे अच्छी तरह सेक लें, और फिर इसको खिला दें 2 से 3 दाने दिन में 3-4 मरतबा। इंशाल्लाह जैसा भी नज़ला खांसी होगा सब ख़त्म हो जाएगा और मौसम के साथ उस पर असर नहीं करेंगे। ओके।